फ्रेंड्स नमस्कार। कल्याण वेलनेस में आपका एक बार फिर स्वागत है। आजकल जैसे पोल्यूशन लेवल बहुत हाई हुआ है, आपके पराली वगैरह जल रही है, इसमें ब्रोंकाइटिस की बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। तो हमने जनहित में सोचा कि ब्रोंकाइटिस पे एक वीडियो बनाई जाए। इसमें सिम्टम्स क्या हैं, पहले हम देखेंगे कि ब्रोंकाइटिस के सिम्टम्स क्या हैं। एक तो इसमें क्रॉनिक कफ की प्रॉब्लम होती है, प्रोडक्शन ऑफ म्यूकस, आपको बलगम बहुत ज़्यादा बनती है। इट कैन बी वाइट, इट कैन बी ग्रे, इट कैन बी ग्रीन। तो आप जो भी जिनको ये ब्रोंकाइटिस का प्रॉब्लम होती है, दे फील वेरी मच टायर्ड और उनको सांस लेने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, क्योंकि जो विंड पाइप्स होती हैं जो लंग्स में ऑक्सीजन को लेके जाती हैं, उन पाइप्स में थोड़ा सा इन्फ्लेमेशन आ जाता है। इसका एक कारण वायरस भी हो सकता है, दूसरा पोल्यूशन, स्मोक। तो इसमें हमें देखेंगे कि क्योंकि हम पोल्यूशन के ऊपर बहुत ज़्यादा कंट्रोल नहीं कर सकते, और जैसा आप देख रहे हैं दिल्ली में ये पराली वगैरह जल रही है, तो सुबह शाम बहुत ज़्यादा आपको पोल्यूशन लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसमें हम देखेंगे कि कैसे हम अपने आप को फिट रख सकते हैं योग मुद्रा द्वारा, योगा के द्वारा। थोड़ा सा अपने ऊपर इमोशनली थोड़ा सा हम एक्ट करके और इमोशनली हम अपने आप को हेल्दी बना के कैसे इसको हम काउंटर कर सकते हैं। एक तो इसमें काम में आएगी सूर्य मुद्रा। सूर्य मुद्रा जैसे मैं अपने हर वीडियो में बताता हूँ, आपका जो शरीर है वो 5 तत्वों से मिलकर बना। ये आपका अग्नि तत्व है, ये वायु तत्व, आकाश, पृथ्वी और जल। सूर्य का मतलब जब हम ऐसे बनाते हैं, अंगूठे के साथ टच करते हैं, तो ये बनती है पृथ्वी मुद्रा। जब हम मान लो आपका पृथ्वी तत्व ज़्यादा बड़ा हुआ है, तो हम उसको थंब के रूट में लगाकर मिडल फ्लेंज को हल्का सा प्रेस करते हैं, तो ये बनती है सूर्य मुद्रा। सूर्य मुद्रा ब्रोंकाइटिस में बहुत यूज़फुल है, बट इस मुद्रा को आपने चलते फिरते नहीं बनाना और 5 से 10 मिनट से ज़्यादा नहीं बनाना, क्योंकि इस मुद्रा के बनाने से आपको चक्कर आ सकते हैं। तो आप इस मुद्रा को बना के देखें, आपको इसका बहुत लाभ मिलेगा। आपको जिन लोगों को ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है उसमें आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। जो लोग बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं और बहुत ज़्यादा अपने आप को स्ट्रेस में रखते हैं, तो उनको भी ये ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम होती है। चाह मोही चिंता मोही मनवा बेपरवाह, जिसको कछु नहीं चाहिए वो है असली शहंशाह। अपने आप को सेटिस्फाइड फील करें। आपको आधा तो ब्रोंकाइटिस में उसी से ही आपको फ़र्क पड़ जाएगा। थोड़े से लंबे गहरे सांस लें। देखिए आपका जो बच्चा है वो नाभि तक श्वास लेता है, जो जब हम बड़े हो जाते हैं तो हम शैलो ब्रीथिंग करने लग जाते हैं। थोड़ा सा अपने आप को डीप ब्रीथिंग करें, तो देखिए आपको कितने वंडरफुल रिजल्ट्स मिलते हैं। 95% ऑफ योर टॉक्सिन्स विल गो आउट फ्रॉम योर बॉडी, फ्रॉम योर ब्रीदिंग। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। आप बेल आइकन को दबाएं, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमेशा हंसते खेलते रहें, स्वस्थ रहें, मेरी यही एक इच्छा है। नमस्कार।